टीचर क्या किया था तुमने मुझे बता दे पहले। मैंने तो कुछ नहीं बोला था, लड़की बच्ची है और मैं तो खेल रहा था। चुप रह पहले, चुप रह। जब मैं स्कूल से आके तुम्हारे साथ खेल रही थी, इधर उधर जा रहे थे, तो फिर तू आगे था, मैं बीच में थी। ग्रुप पीछे था,